So let me start the things where we left. So let me start once again right from the beginning. What is compaction? So new unit I have started. So I started the compaction. So compaction is related to compressibility, but generally we consider compressibility totally related to consolidation. Now, what is compaction and what is consolidation? This in detail I told you, but once again I will repeat. In detail I told you what is compaction and what is consolidation. Actually, what happens when the soil is loose? No, when the soil is loose, its density is reduced and its strength is also reduced. When the soil is loose, so automatically its shear strength is reduced. Loose asla tar baga tu. So what we do, we try to make the soil dense. Manje jawal jawal anaycha hai soil particle la. So how it is possible? So this can be done by two methods. One is compaction and another is consolidation. Regarding consolidation, I won't tell you anything. I will tell you about the compaction. So actually what happens in the compaction? Why we do the compaction? Compaction bol to kya karte hum? Mitti ke upar force lagate. We apply the load. We apply the load, and because of this load, as I told you, soil is made up of solids and voids. Voids mein kya rehte? Air or water rehta. So when you apply the load on the soil, so whatever the air voids are, airs are, air is there in the voids, that air is expelled. That air is expelled. Jab air expel hota, to solid particles nazdik aate. The best example is, आप अपना इसका देखो, ये क्या आप लोग खाते ना, लेज समथिंग लाइक कुरकुरे उरकुरे खाते रहते, उसका पॉकेट देखो, 5 रुपीज में 10 रुपीज में इतना बड़ा पॉकेट दिखता बच्चों को बताने के लिए. बट व्हेन यू गेट इट एंड ओपन इट, नो वंस दैट एयर गोज आउट, एंड व्हेन दैट एयर गोज आउट, देखिए कितना क्वांटिटी रहता उसमें, कितने लेज रहते, कितने चिप्स रहते. सो सेम थिंग इज हियर. सो व्हेन द सॉइल इज लूज हियर, so what we do now is we apply the load on it, and when we apply the load, whatever the air is there in the voids, that air is expelled, and when the air is expelled, the solid particles come nearer to each other, and when they comes nearer to each other, already we are applying the force, they will get close contact to each other, the soil will becomes dense. The soil will becomes dense, and once the soil will becomes dense, its shear strength is increased. Its shear strength is increased. So this is called compaction. And remember, compaction we do it, it doesn't happen. But whereas consolidation happens, it is a natural process. So what are the differences? I'll tell afterwards. So this is all about compaction. If anybody is having doubt in compaction, you can ask please. Can ask please. And one more thing, yesterday I shared the first chapter entire detail notes in the teaching diary. Apart from that, whoever have given me the email, I have sent to them also. I think Sunil Bhosle, Garad Yuvraj, Shubham Bhagwat, Anjali Gapat, some students, whoever I have, Anjum. So whoever I have given you the given your email ID, I send them to mail. Otherwise, even in teaching diary also, the link I shared, from that there you can copy, or you can ask from your friends, those who are having, you can share from them. And these are very good notes with problems, everything, derivation, all these things. So please follow them first. Okay, so now coming to next chapter, these chapter notes I will share today itself. Compaction notes bhi my teaching diary mein bhi share karunga. जिसके मेल है तो उनको मेल को भेज दूंगा. ओके, एंड द थर्ड थिंग इज यस्टरडे क्लास वाज देयर आई थिंक रिगार्डिंग द क्लासिफिकेशन ऑफ सॉइल्स. खैर थोड़ा लंबा था, 2 घंटे था, थोड़ा बोरिंग भी लग रहा होगा आपको, कुछ लोग ही अटेंड करे, बट इट वाज वेरी नाइस सेशन. टीचिंग जरा उनका अलग रहता, प्रोफेसर का NITRRR के. सो दैट ऑल्सो दोज नोट्स, दैट पीपीटीज आर वेरी गुड पीपीटीज. सो दोज पीपीटीज आई थिंक सर हैज शेयर्ड. I told him he has shared those who have registered, and if that also I will share with the
teaching diary. Very good. Classification of soil. And I will teach you afterwards that classification of soil based on that PPT only. This is a very important topic, classification of soil, in GATE exams and for practical knowledge. Okay. So these are all the notifications. Now coming to the compaction. So this is the second unit. And remember, kabhi kabhi kya hai, whenever you apply, I mean, appear some exam, a few tips I would like to give you. Whenever you appear for some exam, आपको क्या आता ये कोई वहां कोई मायने नहीं रखता. उसको क्या पूछना है वो जो पूछता वो that you should know it. That is the I mean one of the basics of writing any exam. आप चुप पढ़ रहे बहुत से बच्चे बहुत मेहनत करते हैं, रात दिन घरे के ऐसा पढ़ते. वो पढ़ने का मीनिंग नहीं है ना. आपको आप कौन सा एग्जाम पढ़ रहे हैं उसका सिलेबस क्या है पहले देखो, पिछले क्वेश्चन पेपर्स निकाल के उसके एक्सपेक्टेशंस क्या है देखो, और किस टॉपिक को कितने मार्क्स, ये भी बहुत जरूरी है. सपोज इफ यू आर प्रिपेयरिंग नाउ फॉर यूनिवर्सिटी एग्जाम, आई विल टेल यू फर्स्ट चैप्टर फ्रॉम द लास्ट वन एंड हाफ मंथ आई एम टेकिंग फर्स्ट चैप्टर एंड कॉम्पैक्शन. आई थिंक इन द लास्ट क्लास ओनली आई स्टार्टेड एंड इन द नेक्स्ट क्लास मोस्ट प्रोबेबली और इन द नेक्स्ट क्लास after two more class definitely I am going to complete this. But remember, in the university examination, compaction and first chapter are having same weightage. And compaction you can prepare by sitting 2 hours, where I know lengthy formulas are there, nothing to, some few topics are there, and that only the questions are asked with generally. But in case of first chapter, you see so many definitions, so many derivation, so many formulae, then so many practicals. All practicals are in first chapter only. Liquid limit, plastic limit, shrinkage limit, sieve analysis, specific gravity, water content. Near about half of the experiments are in first chapter only. And apart from this, soil classification is also there that I didn't teach you yet. So see the syllabus for the first chapter and see the syllabus for compaction. And hardly, I will tell you, in the university exam, one question you will get. And or ek bolu main aapko offline exam mein compaction mein ek hi graph hai, isme ek hi type ke problem hai, and you will get that graph. You will get that graph, sure and short question this is. So when you prepare for the university exam, so you give little importance to first chapter, do the compaction perfect. I'm telling you just for university exam. But when it comes GATE exam, see the weightage is more for first chapter. At that time, you study detail in first chapter. Of course, without first chapter, other chapters you can't understand. That is the different thing. Are you following me? How to study? So, weightage and what type of questions are expected? What is the, level? Of course, competitive exams, I'll tell you one more thing. They're so intelligent. हम आप एक एक्सपर्ट करते रहते हो, क्वेश्चन तो क्वेश्चन अलग ही टाइप के आते रहते, छे सात सात एग्जाम देते सिविल सर्विसेज के, इंजीनियरिंग सर्विसेज के, फिर भी उनको एकदम क्वेश्चन पेपर को अंडरस्टैंड करना मुश्किल है. बट ओवरऑल वी कैन एटलीस्ट ओवरऑल कौन से मार्क्स का कितना है, कितना सिलेबस कितना है, दैट यू शुड नो. दिस इज वन ऑफ द थिंग्स यू शुड नो इट वेरी वेल. जो पढ़ रहे घरे के जैसा 8 घंटे 10 घंटे पढ़ रहे, हमको लगता बच्चा बहुत पढ़ रहा, but you won't success. So something, there is some a deficiency in you that you should avoid. Main kahan galti kara, meri kya galti ho rahi. Abhi still time is there, you are abhi bhi aap competitive exam ke liye abhi to aap start kar rahe. So these things you should know. Okay, so now after this next thing what I told you, what are the advantages of compaction. Once again I am repeating all the things. If you listen to me, it is no need of study also. Okay, so what are the advantages of compaction? Compaction increases the shear strength of soil. What happens? Compaction increases the shear strength of the soil. It improves the stability and bearing capacity of soil. It improves the stability and bearing capacity of soil. It मालूम है आपको stability बढ़ता, bearing capacity बढ़ता. Bearing capacity क्या है मैं आपको detail में बाद में पढ़ाऊंगा. And then it improves the shear strength. Once again I will tell you,
concrete takes compressive forces very well, steel takes tensile force very well, whereas soil takes shear strength very well. Soil takes shear strength very well. So because of all these things, improved stability and bearing capacity of soil, increase in shear strength of soil, stability is increased, bearing capacity is increased. So what is reduced? Compressibility is reduced. Permeability is reduced. Compressibility is reduced. Permeability is reduced. Then load carrying capacity of subgrade soil, whatever in the down is there, that also increases. And settlement is avoided. And because of this swelling and shrinkage, there is volume change. That is also avoided using compaction. Because if the soil is dense, then swelling or shrinkage will be less. कम होता, पूरा अवॉइड नहीं कर सकते, कम कर सकते. सो दीज आर दी एडवांटेजेस ऑफ कॉम्पैक्शन. गॉट इट? दीज आर दी एडवांटेजेस ऑफ कॉम्पैक्शन. सो व्हाट हैपेंस इन द कॉम्पैक्शन? शीयर स्ट्रेंथ इंक्रीजेस, स्टेबिलिटी इंक्रीजेस, बेयरिंग कैपेसिटी इंक्रीजेस, लोड कैरिंग कैपेसिटी इंक्रीजेस. व्हाट रिड्यूसेस? कॉम्प्रेसिबिलिटी रिड्यूसेस, परमेबिलिटी रिड्यूसेस. परमेबिलिटी क्या है मैं आपको बाद में बताऊंगा, एक चैप्टर ही, इसके बाद में वही चैप्टर, वो भी बहुत छोटा चैप्टर. ठीक है, ये और ये इजी है, और आप जिसको सिर्फ 30-35 मार्क्स लेके पास होना है उनके लिए कॉम्पैक्शन और परमेबिलिटी आर द बेस्ट थिंग्स. लिमिटेड टॉपिक्स है, सेम क्वेश्चंस आर रिपीटेड. सो परमेबिलिटी इज रिड्यूस्ड, देन सेटलमेंट इज अवॉइडेड, एंड वॉल्यूम चेंज इज ऑल्सो अवॉइडेड बिकॉज ऑफ स्वेलिंग एंड श्रिंकेज. सो दीज ऑल आर एडवांटेजेस ऑफ कॉम्पैक्शन. These are the advantages of compaction. Got it? Clear the thing? Okay. Next. Now, what are the differences between compaction and consolidation? What are the differences between compaction and consolidation? So, compaction is a process in which, of course, it is artificially, load is applied here by mechanical means. Mechanical means either tamping is done or rolling is done or ramming is done by mechanic means, and air is expelled here. Whereas consolidation is a process where reduction in soil volume takes place due to expulsion of water, pore water. जो पानी रहता voids में वो जाने से consolidation बनता, और जो air जाने से क्या बनता? Compaction. Air jaane se kya banta? Compaction. So that is the difference between compaction and consolidation. That is the difference between compaction and consolidation. Aur ye artificially hum load yahan apply karte, aur ye naturally rehta. Ek building hai. Building ke niche foundation hai. Foundation mein soil rehta. Wo soil building ka continue load lete jata. जब लोड कंटिन्यू गिरते जाता, जो भी पानी है धीरे धीरे धीरे, मतलब आप एक दो दिन में नहीं जाता हो, it takes years together, months together, 6 months से दो दो तीन तीन साल लगते. So that poor water is expelled, that poor water is expelled. So this process is called consolidation. This process is called consolidation. So now this is an instantaneous phenomenon. What happens in compaction is it is immediately happens. आज तुम compaction कर दो, सभी सारे air चले जाएंगे. आप कॉम्पैक्शन कर दो, सारे एयर्स चले जाएंगे आपके, बट इट, और कॉम्पैक्शन हो जाएगा. लेकिन कंसोलिडेशन इज टाइम डिपेंडेंट फिनोमेनन. इट टेक्स टाइम, मैक्सिमम टाइम इज देयर. इट इज टाइम डिपेंडेंट फिनोमेना. दिस इज कॉम्पैक्शन इज फॉर अनसैचुरेटेड साइड. मैं आपको बता चुका हूं, अगर सैचुरेटेड रहा तो एयर वाइड्स रहते हैं, तो निकलते कहां से? सो सॉइल इज ऑल दिस कॉम्पैक्शन इज ऑलवेज फॉर unsaturated soil, whereas consolidation is for saturated soil. Consolidation is for saturated soil. But it then this volume reduction is due to expulsion of air voids. So whatever air voids are there, so that will be volume reduction is due to expulsion of air voids. Air voids are removed here, water is removed here. That is, you know it very well.
And here some specified compaction techniques are used. Just I told you, ramming, tamping, vibrating or rolling. Common process is rolling. हम लोग पिच पे उस पे रोल चलाते ना क्रिकेट के पिच पे. That is to compact the soil. And second is, it is due to load placed on the soil. ये अपने आप natural process है. So this is very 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 important question to be asked in many examination, viva, everything. What are the differences between compaction and consolidation? What are the differences between compaction and consolidation? I hope till now it is clear. Are you following me, please? If you are following, write yes. Anybody? Or if you kuch samajh mein nahi aa raha, to you can ask the doubt also. Yeah, Sonali Shinde is writing yes. So I think till now it is clear. Okay, Mansi, welcome. Very good. Borke, you have to be regular. In the last class, you weren't there. So please be regular. And if any doubt is there, you tell me. And I told you, okay. So it means that of course, strength to kam hai, lekin jo hai, sun rahe. It means that. Okay. Now, next is very important. Again, this topic is also very important. ऐसे कौन से फैक्टर्स है जो कॉम्पैक्शन पे अफेक्ट करते हैं, ऐसे कौन से जो कॉम्पैक्ट है जो कॉम्पैक्शन पे अफेक्ट करते हैं. सो देयर आर द वेरियस फैक्टर्स. वंस अगेन आई विल रिपीट यू. फर्स्ट इज वाटर कंटेंट. सेकंड इज अमाउंट ऑफ कॉम्पैक्शन. थर्ड इज मेथड ऑफ कॉम्पैक्शन. फोर्थ इज टाइप ऑफ सॉइल. फिफ्थ इज एडिशन ऑफ एडमिक्सचर्स. The various factors which affect the compacted density are as follows. तो ये जो factors है ये compaction पे बहुत affect करते हैं. कौन-कौन से? Water content, amount of, एक-एक पढ़ेंगे. पहले water content. Water content मतलब मैं आपको क्या बोला था कि compaction, the please carefully सुने इस बात को. सुनो आप कहानी सुने जैसा सुनो, आपको बहुत कुछ समझ में आ जाएगा. मैं आपको क्या बोला था कि soil में, soil के ऊपर हम load लगाते तो उसके अंदर से voids में से air expel होता और वो compaction होता. लेकिन देखो इधर मैं आपको एक बात बताता हूं. अगर से soil voids में air है ही नहीं, सारा void पानी से भरा हुआ है, तो soil saturated हुआ, तो वहां compaction हो सकता क्या? नहीं हो सकता. तो याद रखो, जब भी soil fully saturated है, every void is filled with water, then compaction is not possible. Compaction is very, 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 very low or nil, you can say. तो अब आप बोलेंगे सर क्या voids में सारे air भरे रहने से compaction होता? तभी भी नहीं होता. याद रखो, तभी भी नहीं होता. उसको lubrication होना पड़ता. आपको यह मालूम होगा. देखिए, अगर से पूरा भी है dry, तभी भी compaction नहीं होता, कम होता. और अगर से पूरा पानी से भरा हुआ voids, तभी भी नहीं होता. इसका मतलब क्या है? लुब्रिकेशन के लिए थोड़ा सा सॉइल चाहिए, लुब्रिकेशन के लिए सॉरी थोड़ा सा वाटर चाहिए. हाँ, थोड़ा. इसीलिए क्या, देखो कभी भी कॉम्पैक्ट रूपेट करने का रहा तो थोड़ा पानी मारते. आप देखे होंगे घर के सामने आपके, या कहीं कुछ कंस्ट्रक्शन देख रहा होगा, तो पहले पानी मार के ऊपर से कॉम्पैक्ट करते. ऐसा क्यों? जब भी आप पानी एड करेंगे तो उसका ड्राई डेंसिटी बढ़ते जाएगा. ड्राई डेंसिटी मतलब कॉम्पैक्शन. Dry density मतलब compaction. Whenever you add water, its dry density will increase. फिर और पानी add करो, फिर और add ज़्यादा होगा. और पानी add करो, और ज़्यादा होगा. More water you add, more dry density, but up to a certain limit. And that limit is called OMC. It is optimum moisture content. इस लेवल तक आप पानी ऐड करते गए, ड्राई डेंसिटी बढ़ता. और इसको बोलते एमडीडी, इसको बोलते ओएमसी. एंड दिस कर्व इज कॉल्ड कॉम्पैक्शन कर्व. दिस कर्व इज कॉल्ड कॉम्पैक्शन कर्व. तो ये एमडीडी है, मैक्सिमम ड्राई डेंसिटी. ये है ओएमसी. ओएमसी किसको बोलते हैं? ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट. मैक्सिमम पानी है और यहां पर आप डालने से मैक्सिमम ड्राई डेंसिटी आ. And this should be as far as low, and this should be as far as high. So maximum dry density. Now, this OMC ke limit ke baad, if you add the water, density will decrease.
डेंसिटी विल स्टार्ट गो ऑन डिक्रीजिंग, जैसे जैसे पानी डालते जाएंगे कम होते जाता. सो दिस इज द कॉल्ड कॉम्पैक्शन कर्व. दिस इज कॉल्ड कॉम्पैक्शन कर्व. मैं और एक आपको फील्ड का नॉलेज जाता हूँ. तो अब आप बोलेंगे सर हमको फील्ड में करना क्या है, तो कभी भी क्या होता मालूम है, सपोज करो आप एक कॉन्ट्रैक्टर है, तो कॉन्ट्रैक्टर कॉम्पैक्ट कर दिए सर, बोले कि सर मैं सारा रोलर चला दिया कॉम्पैक्ट कर. तो इंजीनियर विल आस्क यू कितने परसेंटेज कॉम्पैक्ट हुआ, तो मिनिमम 95% होना चाहिए. तो आप बोलेंगे 97% हुआ. तो 97% कॉम्पैक्ट हुआ इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है आपको सॉइल को लेबोरेटरी में लाना पड़ेगा, सॉइल को लेबोरेटरी में लाना पड़ेगा, उसको कॉम्पैक्शन प्रैक्टिस करना पड़ेगा. वो मैं बताता हूँ आपको लेबोरेटरी में करके बताता हूँ आपको. हाँ, तो वो कॉम्पैक्शन करने के बाद पहले 2% पानी डालेंगे ड्राई डेंसिटी, 4% पानी डालेंगे ड्राई डेंसिटी, 6% पानी डालेंगे ड्राई डेंसिटी. लाइक दिस वी विल एड द वॉटर एंड फाइंड द ड्राई डेंसिटी एंड वी विल ड्रॉ कर्व लाइक दिस एंड वी विल गेट एमडीडी. तो लेबोरेटरी में कॉम्पैक्शन करने के बाद जो एमडीडी आता उसको नोट करो, और ये है वाई. ये क्या है वाई. अब मैं क्या करता हूं, एक्चुअली फील्ड में कितना कॉम्पैक्ट हुआ वो मालूम करना है हमको, फील्ड पे कितना ड्राई डेंसिटी वो निकालना है, फील्ड डेंसिटी ड्राई डेंसिटी. तो वो कैसा निकालते हैं हम, कोर कटर मेथड से या सैंड रिप्लेसमेंट मेथड से. तो मैं कोर कटर वोटर लेकर जाके फील्ड पे जाता हूं जहां पर कंस्ट्रक्शन चल रहा है एंड आई विल फाइंड द ड्राई डेंसिटी. सो दैट ड्राई डेंसिटी इज एक्स. So that dry density divided by maximum dry density is called percentage of compaction. Is called percentage of compaction. और ये एक अच्छे से मतलब construction के लिए it should be more than 95%. It should be more than 95%. Got it? कुछ problem है water content effect कैसा करता है मालूम है ना आपको, तो ये आपको मालूम होना चाहिए. जैसे कि आपको समझो 100 मार्क्स का पेपर है, तो MDD is 100, मतलब 100 आपको लेना ही चाहिए, लेकिन आप लिए कितने 80, तो आपका परसेंटेज हुआ 80/100. द सेम थिंग हियर, MDD एक थ्योरेटिकल है, हम बोलते मैक्सिमम डायसेंटिसिटी थ्योरेटिकल इतना आना चाहिए, लेकिन हम कॉम्पैक्ट उतना करें क्या, वो कैसा मालूम होता, वो मालूम होता ड्राई डेंसिटी से, फील्ड मेथड से. और वो फील्ड मेथड है, वन ऑफ द फील्ड मेथड इज कोर कटर मेथड. वन ऑफ द फील्ड मेथड इज कोर कटर मेथड. ओके, सो इन दिस वे वाटर कंटेंट अफेक्ट्स द कॉम्पैक्शन. मतलब आप पूरा पानी से भरा हुआ है तो भी कॉम्पैक्शन नहीं होता, पूरा ड्राई है तभी भी कॉम्पैक्शन मुश्किल है, होता है थोड़ा बहुत मुश्किल है, लेकिन जैसे जैसे आप पानी डालते जाएंगे उसका कॉम्पैक्शन डेंसिटी बढ़ते जाता, लेकिन एक आपको सर्टन लिमिट ओनली इट इंक्रीजेस एंड दैट लिमिट इज कॉल्ड ओएमसी और ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट एंड द करस्पोंडिंग रीडिंग इज कॉल्ड एमडीडी और मैक्सिमम ड्राई डेंसिटी. मैक्सिमम ड्राई डेंसिटी. आई होप ऑल दीज थिंग्स दिस मच इज क्लियर टू यू. दिस इज क्लियर टू गॉट इट. Next is amount of compaction. Next is amount of compaction. मतलब compaction कितना लगाना चाहिए हमको, compaction कितना लगाना चाहिए जिससे कि वो मतलब density आपका dry density बढ़ता, जिससे कि आपका dry density बढ़ता. Okay, how to get this one I will tell you while making the calculations. So maximum dry density, देखिए द इफेक्ट ऑफ इंक्रीजिंग द कॉम्पैक्ट एनर्जी रिजल्ट्स इन इंक्रीजिंग द मैक्सिमम होत. आप जितना ज्यादा कॉम्पैक्शन लगा रहे हैं, लेकिन एक लिमिट है उसका, तो कितना लगाना, कैसा कैलकुलेशन करना, आई विल टेल जस्ट इमीडिएट आफ्टर दिस. आई एम फाइंडिंग लेबोरेटरी मेथड ऑफ कॉम्पैक्शन देयर आई विल टेल. नेक्स्ट इज मेथड ऑफ कॉम्पैक्शन. तो आप किस मेथड से कर रहे हैं, टैंपिंग कर रहे हैं या रैम कर रहे हैं रोलर लेके, रोलर मतलब नहीं रोलर नहीं आपको रैम मतलब ये हैमर लेके रैम कर रहे हैं उसको, या उसको रोल कर रहे हैं रोलर से, या कुछ एक्सप्लॉयड करके वाइब्रेट कर रहे सॉइल को. तो उस मेथड पे डिपेंड करता. द इम्पोर्टेंट थिंग व्हाट मैटर्स हियर इज व्हाट इज द वेट ऑफ द कॉम्पैक्टेड इक्विपमेंट, आप किस मैनर में उसको कर रहे और टाइम कितना लगा रहे कॉम्पैक्शन को, और एरिया ऑफ कॉन्टेक्ट और रोलर का और सॉइल का कितना है, ये सभी चीजें मैटर करते फॉर इफेक्ट ऑफ कॉम्पैक्शन. आई होप दिस इज क्लियर टू यू. ओके, देन टाइप ऑफ सॉइल ऑल्सो इट इज वेरी वेल इंपॉर्टेंट.
तो याद रखो वेल ग्रेडेड कोर्स ग्रेन्ड सॉइल अटेन्स अ मच हायर डेंसिटी एंड लोअर वाटर कंटेंट ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट करस्पॉन्डिंग टू फाइन ग्रेन्ड सॉइल्स। तो फाइन ग्रेन्ड सॉइल को पानी बहुत लगता ल्यूब्रिकेशन करने के लिए ग्रेटर सरफेस एरिया की वजह से। तो इसी सरफेस एरिया क्या है मेरे का स्पेसिफिक सरफेस एरिया ये आपको पता होगा, ये आप पढ़े कॉन्क्रीट में, उसके बारे में मैं फिर बताते रहा तो सारे सब्जेक्ट पढ़ाते बैठना पड़ता मेरे को। तो यहाँ पर इतना याद रखो व्हाट इज कंसर्न्ड विद यू हियर इज कोर्स ग्रेन सॉइल्स कॉम्पैक्ट बेटर एंड हैव हायर डेंसिटी देन फाइन ग्रेन सॉइल्स। फाइन ग्रेन सॉइल्स मतलब क्ले जिसका पार्टिकल छोटा है, ये आपको क्लासिफिकेशन सॉइल इसलिए मैं कल अटेंड करो बोला आपको, मेरे ख्याल से ये सेक्शन से कुछ लोग थे, बहुत कम लोग थे, फिर आपको बोर हो गया होगा लेकिन बहुत अच्छा सेशन था। Then, a figure shows dry density water content curve for a range of soil types in general coarse grain soils compared to higher density अलग है, वही यहाँ पर बताया। और ये अलग अलग soils के लिए GW क्या है, SW क्या है, ML क्या है, ये classification of soil है, C clay के लिए है, L क्या है, H क्या है, ये आपको पता होना चाहिए। So, इस तरह इसका ये है, okay? Then, after method of this one, what is next type of soil के बाद? Last is addition of admixtures. Admixture क्या है? मैं आपको कल बताया था डिटेल में। अगर से हम कुछ चीजें ऐसे हैं admixtures उनको ऐड करेंगे फिर कॉम्पैक्ट करेंगे सॉइल को तो उसका कॉम्पैक्शन बढ़ जाएगा, इट्स कॉम्पैक्शन विल इंक्रीज। इतना बताया था मैं आपको, इसके बाद कुछ हिंट्स दिया था जो MCQs में आपको पूछते। What are these hints? I will tell you. Water acts as lubricant. Of course, this you know very well. Lubricant मतलब जैसा आपका साइकिल खराब हुआ, गाड़ी खराब हुआ तो ऑयल छोड़ो बोलते हैं। कॉमन मैकेनिक में बताता आपको। तो उसी तरह यहाँ पर वाटर अगर से आप ऐड करेंगे सॉइल में तो वो एक एज अ लुब्रिकेंट ऐड करके एयर को एक्सपेल इजिली करता। सो हियर वाटर एक्ट एज लुब्रिकेंट, दिस आई टोल्ड यू, वाटर एक्ट एज लुब्रिकेंट। OMC, that is optimum moisture content for clay is more compared to sand. Optimum value, more value for clay OMC. मतलब पानी ज़्यादा रहे लगेगा आपको यहाँ पर compact करने में, पानी ज़्यादा लगेगा, it means that. और third point है 100% compaction is not at all possible. Plus it's true also. ऐसा नहीं कि आप जितना air है सारा निकालेंगे और कितना भी जोर लगाओ आप 100% compaction नहीं हो सकता। 95% is desirable, लेकिन सब गलत बोलते, 95% भी होना मुश्किल ही है। जो हम लोग एफर्ट लगाते हैं, यहाँ के कॉन्ट्रैक्टर्स करते हैं, यहाँ के इंजीनियर्स रिपोर्ट देते तो 95%, क्योंकि वी ऑल्सो गो फॉर कंसल्टेंसी, सो 95% इज ऑल्सो गेटिंग लिटिल बिट डिफिकल्ट, बट यू कैन समटाइम्स यू विल गेट इट। देन गामा डी इज इक्वल टू जी इंटू गामा डब्ल्यू वन प्लस ई, ये फॉर्मूला आपको पता है, जी पता है आपको, ई पता है, तो गामा डी कैसा निकालना, ये फॉर्मूला मैं यहाँ पर इसलिए लिखा हूं क्योंकि ये बार बार यूज हो, इस समय शॉर्ट में जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं इस चैप्टर में लगते हैं वो लिखा हूं। एनीवे आई एम शेयरिंग ऑल द स्लाइड्स टू यू, ऑल द इंपॉर्टेंट थिंग्स। नेक्स्ट इज गामा डी इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू वाइड्स रेशियो। वाइड रेशियो ज्यादा रहा ड्राई डेंसिटी कम रहता, ये तो मालूम है, खुला खुला ज्यादा रहा तो डेंसिटी कम रहता, ये नजदीक नजदीक रहे वाइड्स रेशियो कम रहा तो ड्राई डेंसिटी ज्यादा, ड्राई डेंसिटी ज्यादा रहता। ये आपको यहां तक समझ में आया क्या? उसके बाद देखिए क्या क्या चीजें कम होते और क्या क्या चीजें ज्यादा होते बिकॉज ऑफ कॉम्पैक्शन। कॉम्पैक्शन से डेंसनेस बढ़ता, ऑफकोर्स वी नो इट। कॉम्पैक्शन से स्टेबिलिटी बढ़ता, ऑफकोर्स वी नो इट। कॉम्पैक्शन से शीयर स्ट्रेंथ बढ़ता, कॉम्पैक्शन से बेरिंग कैपेसिटी बढ़ता। कॉम्पैक्शन से क्या बढ़ता? बेरिंग कैपेसिटी बढ़ता, ओके? अब और कम क्या होता? कॉम्पैक्शन से वाइड्स रेशियो इज रिड्यूस्ड, वाइड्स रेशियो इज रिड्यूस्ड एंड देन परमेबिलिटी इज ऑल्सो रिड्यूस्ड। वाइड्स रेशियो से परमेबिलिटी इज ऑल्सो रिड्यूस्ड। Compressibility is also reduced. Compressibility is also reduced. So when you reduce the whites ratio, when you make the compaction, wide ratio, permeability, compressibility are reduced.
डेंसनेस स्टेबिलिटी शियर स्ट्रेंथ एंड बेरिंग कैपेसिटी आर रिड्यूस्ड। यहां पर मैं लिखा हूं, देखो मैं ई मीन्स वाइड्स रेशियो, कॉम्पैक्टनेस से वाइड रेशियो डाउनवर्ड्स कम हो रहा, गामा डी मीन्स डेंसनेस डाई डेंसिटी बढ़ रहा, दिस इज स्टेबिलिटी स्ट्रेस सो ये बढ़ रहा, ये शियर स्ट्रेस शियर स्ट्रेंथ बढ़ रहा, ये बेरिंग कैपेसिटी ये भी बढ़ रहा, ये बढ़ने से ये भी बढ़ता है एक्चुअली। So these are the things, and this is all about, of course, of what are the more next advantage of compaction is compaction, by compaction settlement is reduced. Settlement बहुत dangerous रहता है field में, याद रखो आप। Settlement मतलब क्या होता है मालूम है आपको? देखिए जब आपका soil foundation में weak रहता, superstructure का load foundation पे गिरते जाता, जब सॉइल वीक रहता जैसा कि ब्लैक वाटर सॉइल है, लोड ऊपर का ज्यादा हो गया, ये सॉइल का कैपेसिटी बेरिंग कैपेसिटी कम हुआ तो सॉइल सेटल होने शुरू हो जाता, ये सेटलमेंट हम फाउंडेशन इंजीनियरिंग में डिटेल में पढ़ेंगे। तो कॉम्पैक्ट, अगर से हम फाउंडेशन के सॉइल को कॉम्पैक्ट करके कंस्ट्रक्शन करें तो सेटलमेंट कैन बी रिड्यूस्ड। ऑफ कोर्स वी कैन नॉट अवॉइड टोटली, बट सेटलमेंट कैन बी रिड्यूस्ड। स्लोप स्टेबिलिटी, देखिए स्लोप, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक इन जियोटेक्निकल इंजीनियरिंग। स्लोप स्टेबिलिटी मतलब क्या है? अब देखिए, अब कॉलेज के पास बॉयज हॉस्टल से ऊपर मेन गेट तक आने तक आपको चढ़ते आना पड़ता ना, तो ये रोड कैसा बना? आपको लग रहा आप आराम से आ रहे जा रहे सोच रहे, लेकिन ये रोड बनने से पहले देखिए ये लोग, यहाँ पर स्लोप था, उस स्लोप का स्टेबिलिटी मेंटेन करते हुए कंस्ट्रक्शन करना पड़ता वहां पर। तो वो रोड कंस्ट्रक्शन करने से पहले, नहीं तो आप अगर से सही स्लोप स्टेबिलिटी नहीं हुआ वहां पर तो सारा मिट्टी गिरते जाता। तो कॉम्पैक्शन करने से स्लोप का स्टेबिलिटी भी बढ़ता, दिस इज ऑल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक। एंड ऑल्सो कॉम्पैक्शन इंप्रूव फाउंडेशन कैपेसिटी, also compaction improves foundation capacity, capacity foundation का capacity भी बढ़ाता, और it provide site uniformity, सारे site में सब compaction अगर से कर दिया तो सब same दिखता, uniform दिखते जाए, और finally it reduces hydraulic conductivity और permeability, permeability मतलब पानी pass होने का कम करता है soil में से। और पानी, देखिए पानी अगर से सॉइल में रहा इट इज वेरी डेंजरस इन फाउंडेशन स्पेशली, इसलिए कितना ड्राई रहा उतना अच्छा। पानी अगर से उसमें है समझो, एक तो क्या होता मालूम है, कंसोलिडेशन से हल्लू हल्लू पानी निकल जाता है एक दिन और सेटलमेंट हो जाता। दूसरी बात, व्हेनेवर वाटर इज देयर इन द सॉइल मींस इट्स बेरिंग कैपेसिटी इज ऑल्सो रिड्यूस्ड, इट्स बेरिंग कैपेसिटी इज ऑल्सो रिड्यूस्ड। So this is all about the compaction first part, the same thing I taught you in the last class also, but today I revised the things, not only revised, in detail I told you, I hope each and everything is clear to you. Iske baad main aapko abhi laboratory methods of compaction padhunga, do important methods hai, utna padhenge to compaction ka theory khatam, isme se hi kuch na kuch theory puchta, बहुत छोटा चैप्टर है, बहुत बहुत। और आप बोलेंगे सर प्रॉब्लम बहुत है, प्रॉब्लम भी बहुत नहीं है, प्रॉब्लम्स भी सिर्फ एक ही टाइप के। तो एक बात और याद रखो आज आप, सो प्लीज नेक्स्ट क्लास जब भी है आपका, आई थिंक इट इज ऑन फ्राइडे, अब बीच में दो तीन दिन में क्लास नहीं है, फ्राइडे और सैटरडे, तो फ्राइडे के दिन आप ग्राफ शीट्स लेकर आइए अपने साथ, लेकर आइए इन द सेंस ग्राफ शीट अपने साथ रखिए, ग्राफ शीट पेंसिल्स ऑल दी थिंग्स, और एक ही टाइप का ग्राफ है और वही क्वेश्चन पूछता। आप पिछले 15 20 25 साल के किसी भी यूनिवर्सिटी के पेपर निकाल के देखो, वही क्वेश्चन पूछता, द क्वेश्चन इज रिपीटेड अगेन एंड अगेन। तो प्रॉब्लम भी फिक्स है, एक ही टाइप का है, थ्योरी भी कम है, जिसको सिर्फ पास होना है उसके लिए ये बहुत वरदान है आपके लिए। This is the best chapter. Okay? So, I hope the things are clear to you. So, आपको क्या क्या पढ़ना है? What is compaction? उसके बाद, what are the advantages of compaction?
What is the difference? This is the, I mean, very, very, very important question generally asked in the examination. What are the differences between compaction and consolidation? Consolidation, आपको एक बड़ा unit है फिर आगे मैं वो बाद में पढ़ाऊंगा. So you should know at this time what are the differences between compaction and consolidation. Apart from this, what are the factors which affect compaction? What are the factors which affect compaction? So water content plays many important role. Main role. कितना water content डालना जिससे कि maximum dry density आ सके. और उस water content को क्या बोलते हैं? Optimum moisture content. और उसके बाद amount of compaction, method of compaction, type of soil, addition of admixtures. So ये सारे चीजें किसी भी compaction को affect करती हैं. These will affect. Okay. Apart from this, all these the things I told you, and these are the advantages of compaction. Once again. Okay, now I will stop it here for the first interval. You can have a break of 2-3 minutes. So if you are need or still time is there, you can ask me. Once again, I remind you, I have shared the entire, notes of first, very good notes are there in your teaching diary. Apart from that, I sent it to few of the students, and from A section, it is Anju Makandar and Bhosle, Sunil Bhosle. शुभम भागवत आई थिंक ये तीनों को मैं भेज चुका हूं. ये तीनों से आप कलेक्ट कर सकते हैं. गर्ल्स अंजुम मकानदार से ले लो. आपको अगर से टीचिंग डायरी में नहीं दिख रहा या नहीं मिला तो बॉयज भोसले और भागवत से ले सकते हो. ओके, और क्लासिफिकेशन ऑफ सॉइल्स का भी शायद जो जो रजिस्ट्रेशन करे उनको आया होगा. नहीं आया तो वो भी मैं आपको वहां पर टीचिंग डायरी में अपलोड करता हूँ. जिनको पूछना है उनको भेजता हूँ. ओके, व्हाट एल्स, एनीथिंग, एनी